हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग खेलने वाले हैं चिकन फार्म, वो भी रोब्लॉक्स में। इस गेम में आपको क्या करना पड़ता है कि आपको सिर्फ ये जो मुर्गियाँ है ना, ये आपको अंडे देगी, जो कि आपको कलेक्ट करना है। कलेक्ट करके यहाँ पर आपको दिख रहा है, यहाँ पर आपको अपने सारे एग्स डिपॉजिट करने हैं और यहाँ पर आपको अपने पैसे मिलेंगे। ये गेम मैं तो बहुत ज़्यादा खेल चुका हूँ इसको, और आज मेरी पहली वीडियो भी होने वाली है। तो आप ये वीडियो देख के मुझे जज मत कीजिएगा कि मैं कैसी वीडियोस बना रहा हूँ और एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सिर्फ अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो कृपया उसे कमेंट में लिख देना। यहाँ पर मैंने गलती से मर्ज भी कर दिया है। तो यहाँ पर है हमारे पास टीयर 4 की बी, टीयर 4 की बी, टीयर 2 की डक और एक बेसिक टीयर 1 की। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे पास 4-5 हो चुके हैं। 5 होने के बाद हमको 8,000 में हमको 100 मुर्गी का मिलेगी, जिनको हम लोग अभी लेंगे दोस्तों। और ये बीच में आपको ये बॉक्स भी मिलते रहते हैं, जिनको आप खोल सकते हो, लेकिन मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि इसको मत खोलिएगा, आपके रोबक्स ऐसे ही वेस्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमने बहुत सारी चिकन्स ली थी 100, और उनको मर्ज करके हमारे पास एक न्यू आई है जिसका नाम है मर्ज। बी तो पहले से ही थी, डर्ट, डक और 2 बेसिक है अभी। यहाँ से एक कलेक्ट करते हैं। 2000 एक्स हो चुके हैं। इन सभी को डिपॉजिट करते हैं, यहाँ से पैसे लेते हैं। 4000 में हमको मिल रही है 25, तो ये एक लेते हैं। और अभी देखिए आप हमारे जो एक्स हुए वो कितने जल्दी आएंगे। बस 5 मिनट के लिए रुकिए। अभी मैं आपको दूसरों का भी बेस दिखाता हूँ, दूसरे की। ये एक बेस है जो अभी तो किसी ने ओन नहीं किया है। ये दूसरा बेस है, ये वाला तीसरा, ये वाला चौथा। अभी हम लोग हमारे बेस पे चलते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा लैग हो रहा है दोस्तों, क्योंकि मैंने शायद से बहुत सारे एग्स कलेक्ट कर दिए हैं। और यहाँ पर ऑटोमेटिकली बहुत सारे एग्स आ रहे थे और मैंने उन सभी को मर्ज कर दिया। अभी हमारे पास है 4000 एक्स, जिनको हमने सभी को डिपॉजिट कर दिया। और जल्दी हमें 5000 रुपये इकट्ठा करने हैं दोस्तों, ताकि फिर हम लोग और 25 इकट्ठा कर सके। ये गेम मेरे ख्याल से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको टाइम पास के लिए खेलना है तो आप ये गेम खेल सकते हो। तो अगर आपको AFK करना भी है तो यहाँ पर आप बीच में खड़े हो जाओ और यहाँ पर बैठे रहे, तो आपको जल्दी ये मुर्गी आपको पैसे देगी। 2000 रुपये इकट्ठा करते हैं, सारे डिपॉजिट करते हैं, वापस से पैसे। नेक्स्ट होगा 5000, 6000 राउंड फिगर। यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितने सारे अंडे हैं। अभी आप देखिए लैग चल रहा था अभी तक और अभी बंद हो गया। देखिए ये अभी कितना स्मूथली चल रहा है ना दोस्तों। अभी जैसे ही मैं यहाँ पर 50 मुर्गियाँ कर दूंगा तो
बस 2 मिनट के लिए रुकेगा। ये आपको इतना बड़ा लगेगा। देखिए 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 कितना लैग हो रहा है दोस्तों, कितना लैग हो रहा है, किसी ने सोची ना होगी। मैं आपको 10,000 एक्स करके मिलता हूँ कलेक्ट। मैंने मर्ज कर दिया यार, शिट। मर्ज करने से आपको न्यू मुर्गिस मिले, न्यू हेंस मिलेगी, लेकिन फिर वो उनकी जो स्पीड होगी वो स्लो हो जाएगी। सो उसमें आपको मज़ा नहीं आएगा। और इकट्ठा करते हैं और यहाँ पे मर्ज करते हैं वापस। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, और मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि ये सिर्फ रोब्लॉक्स का नहीं होगा। मैं अभी रोब्लॉक्स भी खेलूँगा, माइनक्राफ्ट भी खेलूँगा, और कभी कभी मैं आपको जब भी मैं स्केट्स चलाऊँगा तब मैं आपको व्लॉगिंग भी करके दिखाऊँगा। तो इसमें आपको एक मिलेगा मेरा गेमिंग चैनल फन विद चिंटू, और आपको फन विद चिंटू नहीं, गेमिंग विद चिंटू, और एक मिलेगा व्लॉगिंग विद चिंटू। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिएगा, शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। बाय बाय।